दोस्तों, आपने आज तक कभी भी किसी पक्षी को कंकड़ खाते हुए नहीं देखा होगा, पर जापान की यह एक ऐसी पक्षी है जो कि कंकड़ को खाकर अपने पेट भरती है और यह कंकड़ को कुछ इस तरह से खाती है जैसे कि मानो इनका यह मन पसंदीदा भोजन हो। और यह पक्षी सिर्फ जापान देश में ही पाई जाती है। और ये देखिए, अगर आप कश्मीर में जाते हैं तो आपको भी इस तरह के हाथों में 2 रोड और पैरों में टाइल वाले शूज पहनने पड़ेंगे। दरअसल कश्मीर में इतनी तेज बर्फ पड़ती है कि वहां पर चढ़ने के लिए आपको इन औजारों का उपयोग करना पड़ेगा। तो दोस्तों, अगर आपको भी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।